एक सुबह गांव के तालाब किनारे एक भूखी गाय पानी पी रही थी। तभी झाड़ियों से एक जहरीला सांप निकलकर उसे काट लेता है। जहर फैलते ही गाय तड़पकर गिर पड़ती है। उसका बछड़ा मोहन डरते हुए गांव में मदद मांगता है, लेकिन स्वार्थी लोग दरवाजे बंद कर लेते हैं। मां को मरता देख मोहन रोते रोते खेतों की ओर भागता है और कीचड़ में फंस जाता है। उसकी आवाज सुनकर एक नन्हा तोता आता है, पर अकेला असहाय होता है। वो पास के शिव मंदिर जाकर ओम नमः शिवाय जपता है। तभी भोलेनाथ प्रकट होते हैं, बछड़े को बचाते हैं और गाय को नया जीवन देते हैं। पर इस चमत्कार पर किसी ने अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।